आ गई है वो घड़ी ट्रैक्टर की, आपको साउंड सुनाएंगे हम। जैसा कि आपको पता है साइलेंसर तो मैंने उतार दिया है, और ये रहा हमारा साइलेंसर। देख सकते हैं आप, ये साइलेंसर जो कि इसमें यहाँ पे ऐसे लगा था, इसको हटा दिया हमने और आपको साउंड सुनाएंगे। तो आप हो जाइए आवाज़ सुनने के लिए बिल्कुल तैयार। आप अपने कान खोल लीजिए क्योंकि बहुत अच्छी साउंड आने वाली हो, तो हमें पता नहीं कैसे आएगी, बट भाइयों इतनी अच्छी साइलेंसर में कैसी आती है, और ये ऐसी आप कमेंट में जरूर बताना। आपने सुन भी ली है कि साइलेंसर में कैसी थी और विदाउट साइलेंसर कैसे आएगी। तो बेटा पास आ, बस इधर चला जाए थोड़ा सा, इधर बस। अब भाइयों सुनाते हैं आपको ट्रैक्टर की साउंड, जो कि हम भी पहली बार ही सुनेंगे। अब से पहले स्टार्ट नहीं किया है ट्रैक्टर एक बार भी। तो भाइयों 1 2 3। तो आपने देखी भाइयों कैसी आवाज़ आ रही है। विदाउट साइलेंसर के धुआं होगा है सारी जगह। मजा आ गया। तो भाइयों आपने सुनी ट्रैक्टर की साउंड, वैसे इतनी खास साउंड नहीं आई विदाउट साइलेंसर की, क्योंकि भाइयों नीचे को हो गया है और इतना मज़ा नहीं आया साउंड में, पर भाई फिर भी अच्छी थी। वैसे काफ़ी लाउड हो जाता है तो भाई घर के हिसाब से तो बहुत तेज़ आ रही थी आवाज़, और वैसे जो कहीं मेले वगैरह में जाए तब उतारने में फ़ायदा है इसका साइलेंसर। वैसे तो ये कान ही फोड़ता है क्योंकि बहुत लाउड हो जाता है ये। आपने देखा कितना लाउड। और जो आपको अच्छी तरह आवाज़ नहीं आई हो तो हेडफोन जरूर लगा लेना एक बार साउंड सुनने से पहले। भाई हमारे तो कान फोड़ दिए, बिल्कुल इतना लाउड था ट्रैक्टर, बिल्कुल मज़ा आ गया विदाउट साइलेंसर के, और आवाज़ में बिल्कुल कान खोल दिए। और देखो कितनी गजब साउंड आई, और मुझे तो अच्छी लगी, फिर भी मुझे 50-50 लगी। बुरी इसलिए 50% क्योंकि भाई लाउड ज़्यादा है, वैसे अच्छी है बट लाउड ज़्यादा है, और अच्छी तो लगी है क्योंकि लाउड है। तो भाइयों आपको मज़ा आया हो, और हमें तो मज़ा आया है, तो कमेंट में ज़रूर बताना आपको मज़ा आया या नहीं। सो अब तो हम इस साइलेंसर को चढ़ा दें क्योंकि हमें टाइट करना था, क्योंकि ये यहाँ से हिलता था, ये पैंच टाइट करने थे। तो सोचा एक बार अपने भाइयों को, अपने सब्सक्राइबर भाइयों को साउंड चेक करा दे इसकी साइलेंसर उतार के। तो भाई आपने देखा और पूरा सिस्टम देख सकते हैं, साइलेंसर हमने उतार दिया। तो देखा आपने, साउंड आपने सुनी। तो भाइयों साउंड कैसी लगी फिर से कह रहा हूँ कमेंट में ज़रूर बताना, और ऐसी धमाकेदार वीडियो देखने के लिए हमारे विशु कोक्कर नाम के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो भाइयों थैंक्स फॉर वॉचिंग, सी यू। तो भाई देखो विदाउट साइलेंसर के हमारे ट्रैक्टर की आवाज़